हेलो दोस्तों। आपको शायद ही पता होगा कि हरियल एक ऐसा पक्षी है जो ज़मीन पर धरती पर कभी पैर ही नहीं रखता। महाराष्ट्र का राजकीय पक्षी हरियल एक ऐसा पक्षी है जो कभी धरती पर अपना पैर नहीं रखता। इन्हें ऊंचे ऊंचे पेड़ वाले जंगल पसंद है। हरियल पक्षी अक्सर अपना घोंसला पीपल और बरगद के पेड़ पर बनाना पसंद करते हैं। ये सामाजिक प्राणी है और अधिकतर झुंड में ही पाए जाते हैं। ऐसे अमेजिंग फैक्ट जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।